तो इस सिस्टम को बजाने में उपयोग हो रहा है पूरे मशीन। नमस्कार, जय जवाहर, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो में। तो अभी हम लोग आ चुके हैं करसू में, शिव भैया के गांव में। तो वहीं अभी सिस्टम लोड हो रहा है। कल विसर्जन स्टार्ट है, तो उसी के लिए सिस्टम लोड हो रहा है। और सिस्टम भी जा रहा था, 8 बेस का सिस्टम जा रहा था। तो चलिए अभी वहीं चलते हैं। और पीछे सिस्टम लोड हो चुका है, दिखाइए। और इधर ही पूरा सिस्टम लोड हो चुका है। तो चलिए अभी नज़दीक में जाकर दिखाते हैं आप सभी को क्या क्या लोड हुआ है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए इस शानदार वीडियो को शुरू करते हैं। तो इधर सिस्टम है 8 बेस, 6 टॉप और HF का। और इधर मशीन रखा हुआ है, इसमें देख सकते हैं 2 जायफर Z7 और 2 5 नंबर और मिक्सर है और उधर बोर्ड। तो इस सिस्टम को बजाने में उपयोग हो रहा है पूरे मशीन। अभी पूरा जनरेटर चालू हो गया है और इधर से मशीन भी चालू हो गया है। तो चलिए अभी सुनाते हैं आप सभी को साउंड चेक। और इधर पूरा पब्लिक साउंड चेक सुनने को तैयार। अभी 10 बजे राती भी इतना भीड़, 10 बजे राती है ना। तो चलिए अभी सुनाते हैं आप सभी को साउंड चेक। Trouble test completed. Now feel the bass. Bass test completed. Now close your eyes and feel the vocal. श्री राम विराजेंगे जन्मभूमि में, सदियों का तप पूर्ण होगा। हर गांव गली से न हो आहुति, महायज्ञ सफल कैसे होगा। श्री राम विराजेंगे जन्मभूमि में, सदियों का तप पूर्ण होगा। हर गांव गली से न हो आहुति, महायज्ञ सफल कैसे होगा। जय रघुनंदन सीताराम, दशरथ नंदन जय श्री राम। जय रघुनंदन सीताराम, दशरथ नंदन जय श्री राम, जय हनुमान।
डीजे धीराज। तो अभी हम लोग साउंड चेक पूरा देख के आ गए हैं। वहाँ वीडियो नहीं बना पाए क्योंकि वहाँ 2 ठो बॉक्स चालू कर दिए थे उसके बाद साउंड चेक बंद होने के बाद। तो साउंड चेक कैसा लगा आप सभी कमेंट करके बताइएगा। और ये सिस्टम रेडी हो रहा था गणेश पूजा विसर्जन के लिए, और ये शायद तक बत्रा का कोई सिस्टम वाले थे, है ना। तो बाकी उनके साउंड चेक होते ही कहीं मेरे को लगता है कौन सा साउंड वाले आए थे, महाकाल वाले और भी आ गए थे। तो नाइट भी ज़्यादा हो रहा था तो हम लोग घर आ गए उसके बाद। तो इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं किसी नए वीडियो में, धमाकेदार वीडियो में। तब तक के लिए लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और चैनल में नए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। तो तब तक के लिए बाय बाय।